हेलो फ्रेंड्स, मैं मंगल सिंह इलेक्ट्रॉनिक कीड़ा में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज अपने वीडियो में हम इंडक्शन कैसे रिपेयर करते हैं ये सीखेंगे। ये शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसकी सप्लाई लगाकर देखेंगे कि यह ऑन हो रहा है या नहीं। सप्लाई लगाने के बाद यह हमें कोई रिस्पांस नहीं दे रहा, यहाँ कोई सप्लाई नहीं है। तो प्लग निकालने के बाद हम इसका कवर ओपन करेंगे। दोस्तों, इसकी यह कोयल हीट हुई है, तो सबसे पहले हम इसको ओपन करेंगे। इसका यह जैक निकाल कर और इसको इससे रिलीज कर देंगे। यह कोयल इसकी हीट हो चुकी है यहाँ से, तो यह हमें बदलनी पड़ेगी। यह कोयल चेंज करने से पहले हमें और भी देखना पड़ेगा कि कोई और ट्रांजिस्टर वगैरह तो नहीं शॉर्ट, या इसमें मॉसफेट लगा होता है इधर और एक ब्रिज लगा होता है, इसे चेक करेंगे। इसका फ्यूज भी ब्लोन ऑफ हुआ है। तो अब हम सबसे पहले इस कार्ड को निकालेंगे। दोस्तों, यहाँ ब्रिज होता है और यहाँ इसका मॉसफेट होता है। ये इसका फ्यूज है, यह इसका कैपेसिटर है, यह 3 कैपेसिटर होते हैं। तो सबसे पहले हम इसका मॉसफेट चेक करेंगे। इसको हीट सिंक से अलग कर लेंगे। अब यह ट्रांजिस्टर चेक करना है। यह मल्टीमीटर से चेक करना है। वैसे यह लगे में हमें पूरा शॉर्ट बता रहा है, तो इसलिए हम इसे ओपन कर लेंगे। विक के द्वारा हम इसे ओपन करेंगे। तीनों लेग हमने ओपन कर लेनी है। अब इसे हमने यहाँ पर मल्टीमीटर से चेक करना है। तो यह मॉसफेट शॉर्ट है, तो इसके लिए हमें इसको रिप्लेस करना पड़ेगा। इसको रिप्लेस करने से पहले हमें यह ब्रिज होता है, इसको भी टेस्ट करेंगे। यह चेक करने के बाद ही हमने मॉसफेट डालना है। यहाँ इसके पॉजिटिव सप्लाई है और यहाँ माइनस। यहाँ एसी वोल्टेज इनपुट होती है, यहाँ से हमें माइनस वोल्टेज निकलते हैं और यहाँ प्लस निकलते हैं। तो यह ब्रिज वैसे ठीक है, यह हमें शॉर्टिंग नहीं बता रहा। उसके साथ हमें यह एक जीनर लगा होता है, यह चेक करना पड़ता है, और यह भी ठीक है। तो अब हम यहाँ पर एक फ्यूज लगाने के बाद यह देखेंगे कि फ्यूज दोबारा तो नहीं उड़ रहा।
यह अब हम फ्यूज इसका यहाँ लगा देंगे। दोस्तों अब हम यह मॉसफेट 6 एम्पेयर का 25N120 डालेंगे। यह इसके जो सा होल है यह इसके बीच में आना चाहिए। तो अब इसे हम सोल्डरिंग कर देते हैं। दोस्तों यह मॉसफेट अब लग चुका है। तो अब हमें यह हीट सिंक लगानी है। तो हम अब इससे मॉसफेट को कस लेंगे। अब ऐसे ही ब्रिज को भी हमने हीट सिंक के साथ टाइट कर देना है। दोस्तों हमारा मॉसफेट भी लग चुका है और हमने इसका फ्यूज भी लगा दिया है। ब्रिज से ठीक है और अब हम इसे सप्लाई देकर चेक करेंगे। यह अब ऑन हो चुका है। इसका फैन भी चल रहा है। तो अब हमें इसकी यह कोयल चेंज करनी है। तो इससे डिस्कनेक्ट करने के बाद अब हम इसमें यह कोयल डालेंगे। दोस्तों यह नई कोयल है जो कि बजाज कंपनी की है और यह पुरानी कोयल है। तो अब हम इसे नई कोयल को इसमें स्क्रू से कस देंगे। अब यह कोयल इसमें कस दी है और इसका यह सेंसर वाला जैक भी इसमें लगा देंगे। यह लगाने के बाद अब हमें यह कोयल को ऐसे रख के सबसे पहले हम इसकी टेस्टिंग करेंगे। उसके बाद फिर हम इसे पूरा कस देंगे। दोस्तों अब हम इसमें सप्लाई लगाकर देखते हैं। यह ऑन हो गया है। अब पावर ऑन करेंगे और इस पे हम एक बर्तन रखेंगे जिसमें पानी है। तो यह देखते हैं वर्क कर रहा है या नहीं। यह वर्क कर रहा है। इसका मतलब हमारा इंडक्शन ठीक हो चुका है। तो इसे अब हम ऑफ कर देंगे। दोस्तों अब हम इसे ओपन करके इसके सारे स्क्रू कस देंगे। सबसे पहले हमें पीसीबी के स्क्रू कसने हैं। दोस्तों इसको हम ऐसे एक बार साफ कर लेंगे। साफ करने के बाद अब हम इसे ऐसे बंद कर देना। तो दोस्तों अब हम इसे एक बार फिर दोबारा चेक करेंगे। तो अब सप्लाई ऑन करने के बाद
हम इसमें दोबारा थोड़ा पानी हीट होने के लिए देखेंगे। हमने इसका टेम्परेचर भी चेक कर लेना है। तो यह पानी गर्म होने लग गया है। उम्मीद है आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी, तो कृपया आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक दीजिए।